आज का वीडियो होने वाला इस पे, तो ध्यान से देखना इस वीडियो को। देख लिया? क्या आपने यह देखा कि जब वह इंसान छींक रहा था तो उसकी आंखें बंद हो जाती हैं। दिस इज़ द फैक्ट। यू कांट स्नीज विथ योर ओपन आइज। यानी कि आप बिना आंखें बंद किए छींक नहीं सकते। तो कैसा लगा आज का वीडियो? मज़ा आया ना? तो लाइक कर देना, ऐसे ही मत चले जाना।